बाइक है, तो आप किसको ज्यादा अपनी अटेंशन देंगे? बुलेट ऑफकोर्स दूर से ही आता है बुलेट, क्योंकि उससे बैठा लड़का ही बड़ा स्मार्ट लगता है। आपने बुलेट सुना तो सबसे पहले दिमाग में क्या आया आपके? बुलेट एक बाइक नहीं है, बुलेट जज्बात है। आपके लिए बोलना चाहूंगी, बुलेट लेके निकलो यार, कोई ना कोई लड़की पट जाएगी। मंगे जान जा लेंदे असी बैठिया बिठाया बंदे उठने नहीं देंदे लेंदे मिंटो मिंट पटना तू हस बल्ली किहड़ा करदा तंग मैनू दस बल्ली साडे मैट्रिक च आउंदी ना